वामा बरसो उस बारिश सी जो छम छम बरसे पायल सी कानों में माधुर्य सा छाता है। कांता नाहक मत गरजो कारे बादर सी अंधियारा नाहक छाता है। उमड़ घुमड़ करते करते कारे बादर भी छट छट करके विक्षिप्त भाव सा छाता है। वामा बरसो उस बारिश सी जो छम छम बरसे पायल सी कानों में माधुर्य सा छाता है। प्रमदा प्यारी प्रतिमा पति ने ही बरसो भर भर अंगना कंगना तंगना सा पाता है। बह जाए सारा कूड़ा धूल धुंध नदारद असुर रसा रसपान सुखद स्वच्छ अंगना अंगना। विक्षोभ बहुत हलचल करता सीमाओं का पालन घटता। चपला चमके घन बीच जगे दारा दायरा दंत बिच गैप दिखे। छोड़ो क्षुद्र क्रुद्ध कोलाहल कोयल गायन कलत्र सर्वत्र सुहावन। नाहक काम बता बोलना बिनु तोले ही मुंह खोलना बन जाता बेमतलब घूमना। वामा बरसो उस बारिश सी जो छम छम बरसे पायल सी कानों में माधुर्य सा छाता है। पवन सरकृत। वामा बरसो उस बारिश सी जो छम छम बरसे पायल सी कानों में माधुर्य सा छाता है। समर्पित समस्त विवेकी 19 जनवरी 2025। Disclaimer. Ushering of shortcut thoughts is a natural human tendency. Control over such thoughts is must. If at all must not be long-lasting because creates base for virtually vibes. कांता, कलत्र, वामा, प्रमदा, अंगना पर्यायवाची स्त्री। नाहक बिना कारण without reason. कोलाहल शोर noise.